रोम रोम भाइयों। अबे साले, साला हमेशा खांसता कूदता रहता है। आज मेरा दामाद पहली बार घर आने वाला है, कहीं उटपटांग हरकत किए तो बहुत मार मारेंगे, कसम से बता दे रहे हैं। अरे जीजा, जीजा आए जीजा। जीजा नमस्ते। अरे दामाद जी गलती हो गया। हे तू, जीजा जी का अपना साइकिल लेके आओ। चलिए दामाद जी। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। साले तू अरे यार ससुर जी, अगर ऐसे स्वागत करना था तो बता देना चाहिए था, नहीं आते हम। अरे दामाद जी गुस्साइए मत, जीजा साले तो इतना मजाक चलता रहता है। हट साला, हम नहीं रुकेंगे, हम जा रहे हैं वापस घर।